बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद नदीम और मेरे चैनल का नाम है एम नदीम एसएन फैशन और मेरी दुकान लाहौर में आज़म मार्केट में है और मेरी दुकान का मुकम्मल एड्रेस है पाकिस्तान मार्केट, दाता ब्लॉक, दुकान नंबर 237। ठीक है व्यूअर्स, क्योंकि मेरे कई कस्टमर कहते हैं आप शहर का नाम नहीं बताते और मेरी दुकान लाहौर में आज़म मार्केट में है। ठीक है जी। आज मेरे पास एक नया आर्टिकल आया है। लोग कहते हैं कढ़ाई वाले सूट की भी कोई वीडियो बनाए जिसमें एक सिंपल सी गला हो, सिंपल सी कढ़ाई हो, जो इसकी यानी कि ना अपना एक नई चीज़ की। आज मेरे पास एक नया आर्टिकल आया है कफ़ सूट का, तो इसलिए मैं आज ना उसकी वीडियो बना रहा हूँ कफ़ की। तो इसमें ये बहुत माशाल्लाह सिंपल सा डिज़ाइन है। कफ़ होता है, बैन होता है और पट्टी होती है इसकी। ठीक है, सिंपल सी कढ़ाई होती है, कोई भरा नहीं, कोई ओवर सूट नहीं है। नया आर्टिकल आया है माशाल्लाह और बहुत रनिंग वाली चीज़ है। ठीक है, तो इसमें कलर बड़े प्यारे इसमें आए हैं, 12 से 15 कलर हैं और माशाल्लाह बड़ी रनिंग वाली चीज़ है ये। ठीक है व्यूअर्स, तो मैं इसके आपको कलर दिखाता हूँ। कलर सारे हैं जी व्यूअर्स। ये है कफ़ वाला सूट, जैसे तस्वीर बनी हुई है, सिंपल सा डिज़ाइन है। कफ़ पे, बैन पे और पट्टी पे, बिल्कुल सिंपल सूट है। मेरे कई कस्टमरों ने कहा है आप कढ़ाई वाले की भी सूट की वीडियो बनाएं, क्योंकि हमारी अपनी प्रोडक्शन होती है ये कढ़ाई वाले सूट की। एसएन फैशन हर सूट पे इसका लगा हुआ है। हमारी अपनी कढ़ाई है, अपनी पैकिंग है और ये माशाल्लाह इसके कलर बड़े प्यारे आए हैं और इसका रेट बहुत ही मुनासिब है। 900 रुपये का सूट है। सिंपल सा डिज़ाइन बना हुआ है, कोई ओवर नहीं है, कोई भरा हुआ नहीं है। सिंपल डिसेंट जो कढ़ाई वाले सूट पहनना चाहते हैं, तो जिनकी दुकानदारी अच्छी है वो ये माल मंगवाएं। माशाल्लाह बहुत रनिंग वाली आइटम है। कलर इसके सारे ही खूबसूरत हैं जी व्यूअर्स। ये चीज़ इसमें हर तरह की कढ़ाई इसमें मिलेगी, हर कढ़ाई चेंज होगी। ये देखें ना, ये कढ़ाई इसकी चेंज है, ये व्यूअर्स, ये कढ़ाई इसकी चेंज है, ये व्यूअर्स, ये इसकी कढ़ाई चेंज है। ये कफ़ वाला सूट है जी व्यूअर्स, ये कफ़ वाला सूट है और ये माशाल्लाह बहुत बिकता है आजकल ये व्यूअर्स। ये तो हमारी अपनी प्रोडक्शन है माशाल्लाह, इसका माल नहीं पूरा होता और ये बहुत माल बिकता है आजकल ये। ठीक है, कलर इसके सारे ही बड़े प्यारे हैं। इसमें 12 या 15 कलर हैं और माशाल्लाह बड़ी प्यारी कलर स्कीम इसकी आई है। ठीक है, ये आज ही मेरे पास माल आया था तो मैंने सोचा इसकी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, क्योंकि मेरी कोशिश होती है मैं अपने व्यूअर्स को नई से नई वीडियो, नई से नई वैरायटी दूँ, ताकि उनका भी काम अपना रनिंग में हो। क्योंकि कस्टमर ने जब भी आना है आपके पास या मेरे पास, उसने कहना कोई नई चीज़ लेके जाऊँ, मैं भी अपने कस्टमर को नई चीज़ दूँ। ठीक है, ये इसमें 12 या 15 कलर हैं, तो हर वैरायटी की तरह इसकी भी मेरे पास वही ऑफ़र है जो मैं मेरी हर वीडियो में होती है। अगर इसमें 15 कलर होंगे आप इसमें 5 कलर अपनी मर्ज़ी के ले सकते हैं। 10 कलर होंगे उसमें 5 आप अपनी मर्ज़ी के कलर ले सकते हैं। 12 कलर होंगे उसमें से भी अपनी मर्ज़ी के आप 5 कलर निकाल लें, आपकी थोड़े पैसों में वैरायटी ज़्यादा बन जाएगी। ठीक है, क्योंकि हमने अपने भाइयों को भी साथ लेकर चलना है, जो थोड़े दुकानदार, छोटे दुकानदार हैं, थोड़े सरमाए में कारोबार कर रहे हैं। अगर वो 15 का सेट नहीं ले सकते या 12 का सेट नहीं ले सकते, 15 का सेट भी हो तो उसमें 5-5 करके आपके 3 डिज़ाइन बन जाएंगे। ठीक है व्यूअर्स, ये कफ़ वाला सूट है। एसएन फैशन हमारी अपनी प्रोडक्शन है। हमारी माशाल्लाह 5 दुकानें हैं और हमारी अपनी प्रोडक्शन ये सारी है और ये माशाल्लाह बहुत माल बिकता है आजकल ये। ठीक है व्यूअर्स, और इसका रेट बहुत ही मुनासिब है। रेट इसका है 900 रुपया जी। 900 रुपये का सूट है और सिंपल सा डिज़ाइन बना हुआ है। ये चीज़ कफ़ आएंगे, बैन आएगी और पट्टी आएगी। जैसे पिक्चर बनी है ऐसे ही सूट बनेगा। ठीक है व्यूअर्स जी व्यूअर्स, जैसे मैंने आपको इसके कलर दिखाए हैं, कलर इसके सारे ही बहुत प्यारे हैं और माशाल्लाह बहुत रनिंग वाली आइटम है और ये हमारी अपनी प्रोडक्शन है कढ़ाई की सारी, क्योंकि ये माशाल्लाह हमारी अपनी प्रोडक्शन इसकी है। कुर्ते में कढ़ाई वाले सूट माशाल्लाह सारी हमारी अपनी प्रोडक्शन इसकी होती है और ये माशाल्लाह बहुत बिकता है आजकल ये, क्योंकि नेक्स्ट आगे शादी ब्याह का भी फंक्शन महीने आ रहे हैं, तो ये माशाल्लाह उनमें भी ये बहुत रनिंग वाली चीज़ें है अपना। ठीक है, जो कढ़ाई वाला सिंपल सा सूट पहनना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी आइटम है ये। ठीक है व्यूअर्स, और इसका रेट 900 है।
ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर रोज़ नई से नई वीडियो मिले, ठीक है। और मेरा हौसला भी बना रहे, ठीक है व्यूवर्स। मैं इसके आपको क्लोज़ करके भी कलर दिखा देता हूँ। कलर इसके सारे ही प्यारे हैं। आया चला जा मेरे वाला जी व्यूअर्स। इसके कलर सारे ही अच्छे हैं और इसके मेन कलर मैंने आपको शो करवाए हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारी कलर स्कीम इसकी है और ये माशाल्लाह बड़े बिकते हैं आज के लिए। आखिर में आपको अच्छी सी बात करना चाहूँगा कि हमें चाहिए हर बंदे से इखलाक से, प्यार मोहब्बत से बात करें, ठीक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया है कि जो बंदा इखलाक के साथ बात करता है वो बंदा जन्नती है। तो हमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमा पढ़ने वाले हैं, हमें चाहिए उनकी सुन्नतों पे, उनकी बातों पर अमल करें ताकि हमारी ज़िंदगी भी आसान हो और अल्लाह पाक हमें नेक रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए और हमारी आखिरत भी अच्छी हो, हमारी ज़िंदगी भी अच्छी हो, ठीक है व्यूअर्स। यदि अच्छी सी बात करते कर मेरे भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।